everybody. I'm Rishikesh from Choice Connect. We are back again with our another webinar on QuantSAP. This time, we would help you understand about option selling with an edge. So today's webinar will give you an extra trading skill so you can guide your clients and increase your earnings. To share the techniques of our Choice Partner QuantSAP application, we have Mr. Shubhankar Patil with us. He's an expert with 5 years of market knowledge and a good understanding of equity futures and options. So today's webinar will give you a trading skill and earnings, you know, how you can increase it. Over to you, Shubhankar ji. You can continue further. Yeah. So, thanks a lot. Thanks a lot. And first of all, a very good evening, everyone. And thank you so much for joining us in this session. And most important of all, thank you so much, Choice, for organizing this session. And, we will discuss about option writing. And my idea is going to be very simple, wherein I will not teach you, a plain vanilla way of going and writing options randomly. We will do it in a much more interesting way. And we will understand that what are the things what we overlook when your option writing is something what we will learn. And the most important aspect of the entire session, or the crux of the today's session, would be risk management. How do we go ahead and exactly manage our writing trade is something what we will learn. And, option selling, there are many strategies, right? So I will not teach you strategies, ki kaun sa strategy, kya matlab kya hai strategy ka. No, that is not the idea. But I will tell you how you can go ahead and systematically write options. Now, option writing, it can be done in many ways. I will teach you some of them. Okay, if not all, I will teach you some of them of, how you can go ahead and write options in a systematic way. So that is the entire agenda for today. By the way, again, I would like to thank Choice, from entire team of our QuantSAP for, first of all, integrating with us and also organizing this special webinar for all of you. So, I'll show you one thing, which is you can go to Architect. Okay, you can create your custom strategy. So this has nothing to do with option writing, but whatever strategy you have, multi-leg strategy, single leg strategy, you can click on add. You can create your strategy basically, and you can analyze it. What is this? This is nothing but a payoff chart. Main bata raha hai aapko, on what various levels of Nifty or whatever instrument you have selected, how much profit or loss this entire strategy would make. Right, you can add your position. Let's say you have a multi-leg strategy. Let's say you have a something like, a bull call spread. You are going ahead and selling a 18,000 500 strike price call option. You can create your strategy and you can analyze it, in the Architect tool. Most important of all, you can click on the place order button over here, right? And you can directly execute orders, okay, right from QuantSAP with Choice, right? तो सीधा सीधा आपका सौदा एग्जीक्यूट हो सकता है फ्रॉम QuantSAP itself, right? All you need to do is just hit place order button and the order would be executed on the terminal. So you can link your account easily by going to profile section in the application, right? And just click on the link button. So I have linked my Choice account along with QuantSAP. So now all I need to do is just go to Architect, right? Architect में आपको आना है, स्ट्रैटेजी बनाना है, एनालाइज करना है, एंड देन यू जस्ट हिट प्लेस ऑर्डर, योर ऑर्डर विल बी एग्जीक्यूटेड, दैट्स इट. एंड यू नो द हाउ स्पीडी द थिंग्स विल हैपन अलोंग विद चॉइस. सो या दैट इज फ्रॉम द एग्जीक्यूशन फ्रंट. सो अभी पहला एग्जीक्यूशन बता दिया, अभी स्ट्रैटेजी क्या करना है, क्यों करना है, आई विल टेल यू. बिफोर दैट, लेट मी जस्ट आस्क अ वेरी सिंपल क्वेश्चन बिफोर आई जस्ट मूव फॉरवर्ड. सो बिफोर आई मूव फॉरवर्ड, I want to ask just couple of questions just to understand your brief, and it will help me in fact to explain you all the concept much more better. So aap log bataiye ki how many of you prefer Hindi or English, right? You can post it out in the chat box, whatever language you prefer. I just know Hindi and English. Marathi bhi aata hai, but I am sure ki kafi logo ko Marathi nahi aata hoga. So I am well versed with Hindi and English. ठीक है, सो आई एम गेटिंग अ लॉट ऑफ हिंदी. ठीक है, जो कुछ भी होगा कमेंटेड, फिर बाद में ये मत कहना कि इंग्लिश में चाहिए था, हिंदी में चाहिए था. ओके, सो हिंदी मराठी सगळ्यांना नाही येणार, सबको नहीं आएगा. सो लेट्स डू इट, लेट्स कीप इट मिक्सचर ऑफ बोथ. 70-60% हिंदी रखते हैं एंड थोड़ा बहुत इंग्लिश रखते हैं. ठीक है, सो स्टार्ट करते हैं आज का सेशन ये समझकर
कि ऑप्शन राइटिंग, ठीक है, ऑप्शन राइटिंग हम कैसे कर सकते हैं। ऑप्शन राइटिंग यानी जिन जिन को नहीं पता है कि ऑप्शन राइटिंग क्या होता है, तो ऑप्शन राइटिंग एक टेक्निक होता है जहां पर आप ऑप्शन बेचते हैं। और आज के सेशन में हम नॉन डायरेक्शनल ऑप्शन राइटिंग के बारे सीखेंगे। हम कहीं पर भी कोई भी यू नो इंस्ट्रूमेंट प्रेडिक्ट करके, मतलब डायरेक्शनल ऑप्शन राइटिंग हम नहीं सीखेंगे आज का सेशन में। द आइडिया इज गोइंग टू बी कि वी विल लर्न अबाउट नॉन डायरेक्शन डायरेक्शनल ऑप्शन राइटिंग, ठीक है। सो नाउ द फर्स्ट क्वेश्चन इज दैट आप लोगों ने काफी बार सुना भी होगा, विच इज वेरी फैंसी टू हियर एंड वेरी इंटरेस्टिंग टू हियर, कि ऑप्शन राइटर को टाइम का पैसा मिलेगा ही मिलेगा। अग्रीड, ठीक है, अग्री करता हूं मैं ये चीज से कि आपने कोई चीज बेची, आपने एक ऑप्शन बेचा, वो ऑप्शन का प्रीमियम दिन बर दिन कम होता जाएगा, वो ऑप्शन राइटर का प्रॉफिट है। 100 रुपया पर ऑप्शन बेचा, 3 दिन बाद वो ऑप्शन में से प्रीमियम कुछ ना कुछ तो कम होगा, जिसे कहते हैं हम थीटा, राइट। सो जिन जिनों को नहीं पता है, सो आई विल जस्ट टेक यू टू कैलकुलेटर टूल इन द ऐप। ज्यादा कुछ कॉम्प्लेक्स है नहीं, बहुत ही सिंपल टूल है, ठीक है। अभी मैंने क्या किया है, ब्लैक एंड शुल्ट्ज़ मॉडल के हिसाब से 10% वोलेटिलिटी के हिसाब से मैंने सिर्फ एक रैंडम कॉल ऑप्शन का प्रीमियम कैलकुलेट किया है, जस्ट टू शो यू कि हमारा ऑप्शन ट्रेड में क्या क्या इफेक्ट होता है। सो फर्स्ट थिंग दैट अफेक्ट्स आवर ऑप्शन राइटिंग ट्रेड इज थीटा, ठीक है। तो व्हाट इज थीटा, तो काफी लोगों को पता भी होगा। सो थीटा इज नथिंग बट हाउ मच ऑप्शन प्रीमियम विल बी डीके, आपका ऑप्शन कितना डीके होगा अगर ये ऑप्शन आपने एक और दिन होल्ड किया, ये आपको थीटा बताता है। मतलब ये 32 रुपया जो अभी आपका कॉल का रेट है, अभी द प्रीमियम दैट यू आर गेटिंग टू सी ऑफ 32 रुपीज, 18.9, राइट, 18 रुपया इसमें से प्रीमियम कटने ही वाला है बिकॉज ऑफ थीटा डीके, राइट। तो सबसे पहला जो बेनिफिट होता है, जो सबसे पहला फ्रेंड होता है ऑप्शन सेलर का, वो होता है थीटा, राइट। तो क्वेश्चन ये आता है कि क्या हम हर दिन हम रैंडमली जाकर के ऑप्शन बेचेंगे तो क्या उससे पैसा बनेगा क्या, राइट। सो लेट मी जस्ट मेक अ नोट ऑफ इट। सो लेट से एक्सेल ओपन करते हैं, ये पूरा सेशन को यू नो एक काइंड ऑफ एक चीट समरी में लेके आ जाएंगे, ताकि हमको समझ आ जाएगा कि यू नो व्हाट आर द थिंग्स वी शुड बी केयरफुल अबाउट, ठीक है। सो फर्स्ट थिंग इज थीटा। तो ये थीटा क्या है, अगर आप ऑप्शन सेलर है तो आपका फ्रेंड है ये, ठीक है, मतलब आपका दोस्त है। क्यों? क्योंकि ये आपको बता रहा है कि एक दिन अगर आप ऑप्शन बेचेंगे या फिर एक दिन ऑप्शन अगर आप होल्ड करेंगे तो उसमें से कितना प्रीमियम कम होगा, ठीक है। सो दिस इज द फर्स्ट थिंग दैट अफेक्ट्स आवर ऑप्शन राइटिंग ट्रेड। नाउ द क्वेश्चन रिमेन्स कि क्या हर दिन कुछ ना कुछ थीटा डीके होगा। देखिए, एक चीज होता है कि बाजार में से कुछ हो ना हो, मार्केट में कुछ हो ना हो, बाजार वही का वही रह सकता है, आईवी लेवल वही का वही रह सकता है, बट टाइम तो जाने ही वाला, टाइम इज गोइंग टू गेट पास्ट विच इज श्योर, उसको कहते हैं हम थीटा। तो थीटा जो है वो एक ऑप्शन राइटर का फ्रेंड हो जाता है। तो अभी हमको क्या ये सिर्फ थीटा बेच करके, कि हर दिन हम जाकर के ऑप्शन बेचेंगे तो क्या इससे पैसे बनेंगे क्या, विल बी एबल टू मेक मनी बाय सेलिंग कॉल ऑप्शंस एंड पुट ऑप्शंस एवरी डे? द आंसर इज नो, ठीक है, इसका जवाब नहीं है कि नहीं बन सकते पैसे अगर आप रैंडमली हर दिन उठते हैं कॉल एंड पुट ऑप्शन बेचते हैं रैंडमली, इट माइट नॉट मेक यू मनी। द रीजन बीइंग कि ये थीटा ऐसा थोड़ी ना है कि मैंने कुछ आपको जादू बताया, ये तो बाजार में एग्जिस्ट करता है, फ्रीली एग्जिस्ट करता है, सबको पता है, कोई एक नया आदमी भी आता है बाजार में उसको भी पता है। बट हाउ कैन वी गो एड एंड मोनिटाइज दम, ओके, कि ये जो थीटा का डीके है इसको हम कैसे मोनिटाइज कर पाए, राइट, दैट इज वेयर द क्रक्स इज। तो आपको बेसिकली रैंडम नहीं बेचना है। वॉट आई मीन इज थीटा विल मेक यू मनी, दैट इज फॉर श्योर, लेकिन विल ओनली थीटा मेक यू मनी? देन सिर्फ थीटा से पैसा नहीं बनेगा, राइट। तो अभी हमको क्या चाहिए, हमको चाहिए मोर इम्पॉर्टेंट ऑफ ऑल, सबसे इंपॉर्टेंट चीज, हमको एक सिस्टम चाहिए। वी वॉन्ट अ सिस्टम टू राइट ऑप्शंस एफिशिएंटली, ओके। तो अभी देखिए, तरी तरीके का स्ट्रैटेजी होगा जो हम डिस्कस करेंगे थ्रू आउट द सेशन जैसे हम आगे बढ़ेंगे, बट बिफोर दैट यू नीड अ सिस्टम। सिर्फ आप रैंडम कॉल एंड पुट जाकर के बेचेंगे तो उसमें तकलीफ यही होगा कि हर एक आदमी को पता है कि थीटा डीके ही होने वाला है, तो एज कहाँ है आपके पास? सो नाउ वी विल अंडरस्टैंड वेयर द एजेस एंड वी विल ट्राई टू गो एड एंड सेल ऑप्शंस ओवर देयर। देन वी विल लर्न अबाउट कि कैसे हम जाकर के उसे थोड़ा और ऑप्टिमाइज कर पाए, हम कैसे डिफरेंट स्ट्रैटेजी डिफरेंट बाजार के कंडीशंस में लगा पाए, वो चीज हम सीखेंगे, ठीक है। तो बहुत ही सिंपल है। तो अभी सिस्टम बनाना है, तो सिस्टम के लिए कुछ कुछ रिक्वायरमेंट होगा, राइट,
मतलब अगर आपको घर पे चाय बनाना है तो चाय के लिए कुछ कुछ सामान जरूरी होगा, तो वो सामान का जो लिस्ट होता है, जो सामग्री होता है, वो एक एक करके नोट करता है। तो जो सबसे पहला सामग्री होगा, मतलब सामग्री नहीं बोल सकते, बट द फर्स्ट थिंग दैट यू वॉन्ट विल बी द रेंज। ठीक है, रेंज इसका मतलब क्या है? अगर आप कॉल एंड पुट दोनों बेचेंगे ना, तो एक रेंज जनरेट हो जाएगा मार्केट का। ओके, देयर वुड बी अ रेंज व्हिच विल गेट जनरेटेड। सो लेट मी जस्ट शो यू हाउ इट विल लुक लाइक। सो लेट मी जस्ट क्लोज दिस फर्स्ट, सो दैट, सो इफ यू गो टू आर्किटेक्ट, सो आई एम जस्ट डूइंग इट टू यू नो शो यू हाउ इट विल लुक। सो इफ आई जस्ट क्रिएट अ कस्टम स्ट्रेटजी, व्हाट आई हैव डन इज, व्हाट आई विल डू इज, आई एम सेइंग कि आई वांट टू गो अहेड एंड सेल 18,250 का कॉल, 18,250 का कॉल ऑप्शन हमको बेचना है, और 18,250 का हमारे को पुट ऑप्शन भी बेचना है। ठीक है, तो एक रेंज क्रिएट हो गया। ठीक है, ये रेंज क्या है? तो ये देखिए, आप टी प्लस एन ब्रेक इवन देख पाएंगे कि आज का ब्रेक इवन बता रहा है ये आपको, आज एंड ऑफ द डे का ब्रेक इवन बता रहा है कि ये आपको बता रहा है कि 18,240 से, मतलब बेसिकली वो उतना ही रेंज है, बिकॉज द मार्केट इज क्लोज, देयर टूल इज आइडेंटिफाइंग द मार्केट इज क्लोज। एक्सपायरी तक का ब्रेक इवन अगर आपको देखना है तो देखिए, इट इज सेल्फ एक्सप्लेनेटरी, यहाँ पर आपको एक्सपायरी तक का ब्रेक इवन नजर आ रहा है। तो बेसिकली द कंक्लूजन इज, आप जब भी ऑप्शंस बेचेंगे, कॉल एंड पुट दोनों, अगेन टू रिपीट, वी आर लर्निंग नॉन डायरेक्शनल टेक्निक, नॉट अ डायरेक्शनल वन। व्हेनेवर यू गो अहेड एंड सेल, यू नो, कॉल एंड पुट ऑप्शंस बुक, अ रेंज विल गेट क्रिएटेड। सो अभी हमको क्या चाहिए? हमको ये चाहिए कि बाजार का जो रेंज है, ओके, एंड हाउ मच मूवमेंट, ओके, कितना मूवमेंट बाजार में हो सकता है, हाउ मच इज द एक्सपेक्टेड मूवमेंट टू हैपन इन द मार्केट। तो तरी तरीके का इंडिकेटर है। तो सबसे पहला इंडिकेटर है ATR, which is known as average true range, ठीक है, इसको हम कहते हैं ATR। तो आपको आसानी से ये कहीं पर भी मिल जाएगा, हमारे ऐप में भी, बहुत ही ट्रेडिंग व्यू पे भी मिल जाएगा। इनफैक्ट आपको तो हमारे एप्लीकेशन में भी ट्रेडिंग व्यू का, यू नो, चार्ट्स आर इंटीग्रेटेड ओवर देयर, यू विल गेट इट, व्हिच आई विल शो यू, एवरेज ट्रू रेंज। ठीक है, तो सबसे पहला चीज आपको ये चाहिए कि आप जो ऑप्शन लिखना चाहते हैं, जो ऑप्शन आप बेचना चाहते हैं, वो किस पर्सपेक्टिव से बेचना चाहते हैं। आप बाजार आपको क्या बोल रहा है कि वो कितना मूव होगा। आपने स्ट्रैडल रैंडमली बेच दिया, बट बाजार का मूवमेंट अगर उससे ज्यादा हो गया तो क्या आप करेंगे? यू विल बी ट्रैप्ड, राइट? सो व्हाट यू वांट इज फ्यू इंडिकेटर्स व्हिच टेल यू, यू कैन यूज एनी ऑफ देम। आई विल शो यू तीन चार इंडिकेटर बताऊंगा मैं आपको, बट आपको जो भी सही लगे आप वो यूज कर सकते हैं। बट यू नो, आपको चाहिए कि बाजार में एक्सपेक्टेड मूवमेंट जो है वो कितना है, एटलीस्ट आपको एक आइडिया है, क्योंकि आपने ये जो स्ट्रैटेजी बनाया, राइट, आपने ये जो स्ट्रैटेजी बनाया, ये आपको पैसा देगा या नहीं, इट डिपेंड्स ऑन दैट एज वेल, उस पर भी वो डिपेंड करेगा, बराबर है? सो नाउ लेट्स से फॉर एन इंस्टेंस, आपने ये स्ट्रैटेजी बेचा, कॉल एंड पुट ऑप्शन आपने बेचा 18,125 पर, ब्रेक इवन निकल रहा है 18,375 पर, ब्रेक इवन निकल रहा है। अगर ये बाजार इसके बीच में कहीं पर रुक गया, यू विल मेक मनी। अगर बाजार या तो 18,125 के नीचे चले गया या 18,375 के ऊपर चले गया, यू विल मेक अ लॉस, क्योंकि जो एक्चुअली मूव हुआ बाजार में वो ज्यादा हुआ, राइट? सो व्हाट यू वांट इज, यू वांट अ रेंज, आपको एक रेंज चाहिए, कि कोई भी रेंज हो, इट कैन बी एनीथिंग, राइट? आई एम ट्राइंग टू एक्सप्लेन यू अ कॉन्सेप्ट रादर देन, यू नो, डायरेक्टली अ ट्रेड। अगर ट्रेड बताना होता तो मैं आपको बता भी देता अब तक कि क्या करना है, बट यू नो, आपको क्या करना है कि आपने जो स्ट्रैटेजी बनाया, दैट शुड बी एबल टू डिफेंड, उसने डिफेंड करना चाहिए कि आपका जो रेंज फोरकास्ट है उसको, ठीक है? तो वो कैसे करेंगे, अब मैं बताता हूँ। तो देखिए, आप चार्ट्स में आ सकते हैं, ठीक है? सो यू नो, यू कैन इजीली एक्सेस दिस, दिस इज फ्रीली अवेलेबल इन द एप्लीकेशन, तो आप इसे आसानी से, यू नो, यूज कर सकते हैं। और यहाँ पर आप रोलिंग फ्यूचर लगा देंगे, निफ्टी, बैंक निफ्टी, या जो भी आपको स्टॉक में बेचना है उसका, ठीक है? तो बॉलिंजर पे मैं आऊंगा बाद में, बट आपको अभी के लिए क्या करना है, ATR, एवरेज ट्रू रेंज, इसे 14 डेज पे ही छोड़ना है, 14 पीरियड पे ही छोड़ना है, और डेली चार्ट आपको प्लॉट करना है, राइट? यू नीड टू प्लॉट द डेली चार्ट। तो अभी देखिए, सिंपल सा इंडिकेटर है, ये आपको क्या बता रहा है कि एवरेज पास्ट में, ऑन एन एवरेज इन द पास्ट, मार्केट हैज गिवन स्विंग्स इन इंट्राडे, 190 पॉइंट्स का रफली मूवमेंट आता है बाजार रफली 190 पॉइंट या तो ऊपर या नीचे, ये डायरेक्शन नहीं बताएगा, और ना ही हमारा आइडिया है, कि हमारा आइडिया ये है ही नहीं कि बाजार कहाँ जाएगा, ये खोजना आइडिया ही नहीं है। हमारा क्या आइडिया है कि क्या हम दोनों कॉल एंड पुट बेच करके पैसे बना पाए, क्या जो टाइम डिके हो रहा है उससे।
सो ये कह रहा है कि 190 पॉइंट के आसपास मार्केट मूव हो सकता है. एंड आप अगर ऑप्शन लिखना चाहते हैं, इफ यू वांट टू राइट ऑप्शंस, तो आपका जो ऑप्शन राइटिंग स्ट्रेटजी है वो 190 पॉइंट नीचे एंड 190 पॉइंट ऊपर, उतना आपको मिनिमम कवर देना चाहिए. अग्रीड. तो अभी हमको क्या करना है, अभी सिंपल चीज है ना, हमको जो हमारा रेंज इंडिकेटर है उसने बताया कि 190 पॉइंट मूवमेंट मिलने वाला है मार्केट में, हो सकता है. एंड हिस्टोरिकली ये 14 दिनों के आसपास एवरेज में रूलिंग बेसिस पे ये होता आ रहा है. तो अभी हम क्या करेंगे, हम जाकर के ऐसा स्ट्रेटेजी डिप्लॉय करेंगे जो एटलीस्ट ये रेंज प्रोटेक्ट कर पाए, राइट. सो लेट्स सी, तो ये रेंज क्या है, सो लेट्स जस्ट कैलकुलेट द रेंज. सो लेट मी ओपन दिस, और लेट्स से एक्सेल ही ओपन कर देता है. ठीक है, ये कहता है 190, बाजार अभी है 18,277 इफ आई एम नॉट रॉन्ग. वेयर इज द मार्केट राइट नाउ, सो मार्केट राइट नाउ इज एट 18,277, राइट. तो लोअर रेंज क्या है, लेट्स से दिस, और कंफ्यूजन नहीं होने के लिए लेट्स से दिस माइनस दिस. ठीक है, ये हमारा लोअर रेंज है, अपर रेंज हमारा ये होगा दिस प्लस दिस. ठीक है, सिंपल सा मैथ है. ठीक है, तो हमको क्या चाहिए, जो भी हमने स्ट्रेटेजी बनाया हो वो कम से कम ये रेंज को डिफेंड कर पाए, मतलब नीचे बाजू 18,087, 18,080 पकड़ लीजिए, 18,080 तक का हमको बफर दे पाए, ऊपर बाजू 18,470 तक के आसपास तक का ये हमको बफर दे पाए, राइट. तो सबसे पहला स्ट्रेटेजी हम देखते हैं, और ये मैं इंट्राडे के लिहाज से बात कर रहा हूँ, पोजिशनल में थोड़ा टाइम बाद आएंगे हम, राइट. तो 18,300 सबसे पहला स्ट्रैडल लगाकर देखेंगे. तो व्हाट इज स्ट्रैडल, मतलब जब आप कॉल एंड पुट सेम स्ट्राइक का बेचेंगे तो उसको हम कहते हैं स्ट्रैडल, बट आई डाउट ये स्ट्रैडल बचा पाएगा. देखिए स्ट्रैडल नहीं बचा पा रहा है, आपको ये क्या कह रहा है 1887 और ये कह रहा है 18,467. तो आपको क्या करना पड़ेगा, अभी आपको आपका जो कॉल एंड पुट है थोड़ा दूर करना पड़ेगा, एक ट्रायंगल में कन्वर्ट करना पड़ेगा इसे. तो अभी वो कैसे करेंगे आप, यू कैन गो अहेड एंड डिलीट बोथ ऑफ दीज थिंग्स, राइट, एंड कस्टम स्ट्रेटेजी पे जा सकते हो आप. एंड आप देख सकते हो, लेट से कि आई एम गोइंग अहेड एंड सेलिंग 18,000 का पुट ऑप्शन, 18,100 का पुट ऑप्शन. ठीक है, एड लेग किया हमने और थोड़ा दूर का और कॉल भेज दिया, 18,400 का हमने कॉल भेज दिया. ठीक है, सो दिस इज हाउ अ ट्रायंगल विल लुक लाइक. तो देखिए ये अभी थोड़ा बहुत रेंज कवर करने के पास आ चुका है, बट स्टिल इट इज नॉट एबल टू डिफेंड, राइट. तो अगर आप देखेंगे दिस इज स्टिल नॉट एबल टू डिफेंड माय रेंज, ये लोअर वाला फिर भी ठीक है, बट अभी मुझे क्या करना पड़ेगा, ऊपर वाला प्रोटेक्ट नहीं कर पा रहा है ना, सो आई विल गो एड एंड शिफ्ट माई रेंज, राइट. सो दिस इज हाउ यू विल डू इट. इसके बाद मतलब ये तो सबसे बेस थिंग है, वॉट वी विल डू, वी विल गो एड एंड ऑप्टिमाइज दिस ऑब्वियसली, बिकॉज इतना भी यू नो इजी नहीं होगा. We will go ahead and we have to go ahead and in fact, you know, monetize these things. So let's say, अभी मैं थोड़ा last optimization करता हूँ, मैं इसमें 18,450 का call बेचता हूँ. So now more or less it has protected. मतलब अभी मेरा मेरा जो strategy है, at least वो उतना सक्षम हो चुका है, या फिर आप ऐसे कह सकते हैं कि उतना capable हो चुका है कि जो मेरा forecast है, मैंने जो सोच रहा हूँ, कम से कम वो उसको defend कर पाए. I will tell you the problems in this system. इसमें भी problem है, काफी सारा तकलीफ है. ये मत सोचिएगा कि इतना कर दिया हमने तो it will be more than enough. It will have some problems and I will tell you the problems as well. But the first indicator that you know you can use is ATR, which is average true range, जो बताएगा आपको बाजार में average कितना movement आया. तो according to that आप gauge कर सकते हैं कि okay बाजार में इतना movement आ रहा है, तो हमको हमारा strategy में थोड़ा adjust करना पड़ेगा. We need to go ahead and adjust that because जो प्रीमियम हमको मिल रहा है दैट इज नॉट सफिशियंट, मतलब उतना सफिशियंट प्रीमियम नहीं है कि आपको वो कवर दे पाए, उतना रेंज प्रोटेक्ट नहीं हो रहा है. सो दिस इज द फर्स्ट थिंग दैट यू कैन डू, विच इज एवरेज ट्रू रेंज, व्हाट यू कैन गो अहेड एंड फॉलो. नाउ आई विल टेल यू प्रॉब्लम विद दिस टेक्निक. ओके, मतलब ये पूरा बाजार हो सकता है कि करता हो. एंड यू नो बिफोर आई मूव फॉरवर्ड, बिफोर आई मूव टूवर्ड्स दैट प्रॉब्लम, लेट मी आस्क यू वन क्वेश्चन. So forget about ATR. I hope the ATR concept is clear and how we will go ahead and you know create a striking position is something what you know जो मैंने समझाया वो clear है. But उसके पहले आप लोग मुझे ये बताइए, ठीक है, अभी forget about ATR. Let's say you don't know ATR, what is ATR, आपको कुछ पता नहीं है.
एक मुझे सिंपल सा चीज का जवाब दीजिए कि अगर ओके अगर आपको ऑप्शन बेचना है, ठीक है, अगर आपको ऑप्शन बेचना है तो आपका रेंज क्या होगा, व्हाट विल बी योर रेंज, कितना, मतलब 300 पॉइंट ऊपर, 300 पॉइंट नीचे, 200 पॉइंट ऊपर, 200 पॉइंट नीचे, ऐसा आपको क्या लगता है कि बाजार कितना मूव होगा कल वाले दिन में, कल दिन कितना मूव होगा बाजार, मतलब अप्रोक्सीमेटली, ऐसा एकदम 100% श्योर होगा ऐसा नहीं कह रहा हूं, बट मेरा क्वेश्चन सिंपल है कि अगर कल दिन आपको कल ऑप्शन बेचना है तो आपको क्या लगता है कि कितना पॉइंट का प्रोटेक्शन हमको लेना चाहिए, 100, 200 पॉइंट, 300 पॉइंट, 400 पॉइंट, अप एंड डाउन दोनों बताइए, यू कैन पोस्ट इट आउट इन द चैट। $18,200 is the futures price, it is not the spot. Okay, so 100-150 point, okay, 100 and okay, 18,100, 150 point roughly, 18,100 would sell, 200, 250, right? So now there happens to be a problem, and there exists a problem in this. Now the problem is such that you know, even the ATR that we had a look on, that gave us a range which is okay, but that range was equal. It is telling you that market will either go 190 points up or either it might go 190 points down, which will not happen practically. Jab aap practically dekhenge to normal distribution nahi hota hai bazaar mein, the market will not be evenly distributed. ठीक है, what I mean by this is, depending on the trend of the market, जो बाजार में ट्रेंड है वो हो सकता है वो ट्रेंड कंटिन्यू हो, ठीक है, इसका मतलब क्या है, देखिए बहुत ही सिंपल सा मतलब है, so let me just close this. So what does this thing mean is that you can't go ahead and forecast a range which is equidistant always. आप हमेशा कैसे कह सकते हैं कि बाजार एकदम बीच में खड़ा है, ऊपर जाएगा तो 200 पॉइंट जाएगा, गिरेगा तो भी 200 ही गिरेगा, ऐसे नहीं हो सकता, राइट? इट विल हैपन रेयरली. व्हाई इट विल हैपन रेयरली इज बिकॉज़ लेट्स से कि बाजार का ट्रेंड कुछ इस तरीके का है, ठीक है, बाजार ऐसा तेजी में ऊपर जा रहा है, इट इज मूविंग इन अ अपवर्ड चैनल. व्हाट माइट हैपन इज मार्केट व्हेन इट मूव्स अप वो थोड़ा जल्दी बढ़ सकता है, तेज बढ़ सकता है और ज्यादा बढ़ सकता है, बट जब गिरे तब हो सकता है बाजार कम गिरे. Because the trend of the market is upwards, right? Because the trend of the market is upwards, there might be a possibility that market might go up more. Upar jaate time zyada ja sakta hai, but girte time ho sake kam gire. Hum kehte hai na, higher tops, lower lows, that might happen in the market. So we need to account for the trend in the instrument as well, right? Sirf aap ATR dekhenge, to you will be better than the other people. But you know, the moment you know that whatever the trend is, jis din apne trend identify karke apne option becha, the chances of you winning will increase. Reason main aapko bataunga. But you know, if the market is consistently moving upwards, right? So now, let's say, agar bazaar ka jo kuch trend hai, right? If the market is trending upwards like this, theek hai? Bazaar ka kuch trend aise hai, bazaar upar ja raha hai. And we are placed on this thing. Now what does that tell? That your upper range should be far away, right? कि आपका जो अपर रेंज है वो थोड़ा दूर होना चाहिए, थोड़ा आगे होना चाहिए. The reason being कि बाजार में जो ट्रेंड है हो सकता है वो कंटिन्यू, नंबर वन. नंबर टू थिंग इज यू कैन कीप द लोअर स्ट्राइक, मतलब जो आपका लोअर फोरकास्ट है वो आप करीब रख सकते हैं मार्केट के. क्यों? क्योंकि मार्केट एक अपवर्ड ट्रेंडिंग चैनल में चल रहा है, तो हो सकता है कि बाजार तेजी में ऊपर जाए और जब बाजार गिरे तो कम गिरे. So you need to also account for the trend that is going around in the instrument, and you need to go ahead and adjust your strikes accordingly. कैसे करना है मैं आपको बताऊंगा, don't worry about that. उसका चिंता मत कीजिए, कैसे करना है मैं आपको सब बताऊंगा, ठीक है? So now, in this case, if the market is trending upwards, I need to sell a call option which is far away. Okay, far away call option is something which I will sell. अगर बाजार upwards trend है तो I will sell a put, okay, which is close, ठीक है, CL. Sell a put which is close, जब बाजार upwards trending है, क्योंकि हो सकता है ना कि
आपको ये कवर जो है अपने अननेसेसरी जो आपको कवर मिल रहा है उसका जरूरत ही ना हो आपको, राइट? सो दैट इज द रीजन यू नो यू विल नॉट ऑलवेज गो अहेड एंड राइट ऑप्शंस व्हिच आर इक्विडिस्टेंट. ठीक है, सो दिस इज द थिंग हाउ वी विल फिक्स दैट आई विल टेल यू नाउ, बट बिफोर दैट लेट मी जस्ट शो यू कि हाउ इट विल मैटर. ठीक है, लेट्स से फॉर एन इंस्टेंस मार्केट इज ट्रेंडिंग अपवर्ड्स, बाजार में अपवर्ड्स ट्रेंड है. ठीक है, और आपने आपका जो फोरकास्ट है वो ये कहता है कि एवरेज जो रेंज है वो 200 पॉइंट का. ठीक है, सिंपल सिंपल रखते हैं कि एवरेज जो रेंज है वो 200 पॉइंट का बाजार में मूव आ सकता है, लेकिन ट्रेंड क्या है अपवर्ड्स. तो हो सकता है कि मार्केट जब ऊपर जाए तो 250 पॉइंट ऊपर जाए, लेकिन जब गिरे, गिर भी सकता है बाजार, हम इंस्ट्रूमेंट पे तो फोरकास्ट नहीं कर रहे, बाजार गिर भी सकता है, लेकिन हो सकता है कि बाजार जब गिर रहा है तो 150 पॉइंट ही गिरे. ठीक है, अभी जब आप ये चीज करते हैं सो सी यू आर ऑन अ डिफरेंस ऑफ 50 पॉइंट्स बोथ, नीचे भी 50 पॉइंट का आपको डिफरेंस मिला, ऊपर भी आपको 50 पॉइंट का डिफरेंस मिला, राइट? अगर आपने ये सेम 200 पे किया होता तो क्या होता, आपका कॉल का केस में तुरंत स्टॉप लॉस आ जाता, राइट? यू वुड हैव बुक द लॉस इमीडिएटली इन द कॉल केस बिकॉज द मार्केट विल मूव अप वेरी फास्ट. और जहां पर पुट अपने 200 पॉइंट दूर का बेचा है, जहां पर कमाने का जगह था, वो कमाने का जगह आपने खो दिया है, राइट? यू लॉस्ट यू नो द चांसेस वेयर यू वुड हैव मेड मनी इन द मार्केट. तो ये जो 50 पॉइंट आपने दूर बेचा ना, लेट्स से ये 200 आपने बेच दिया, ठीक है, 200 पॉइंट दूर का कॉल, 200 पॉइंट दूर का पुट आपने बेच दिया, एक्चुअली कितना बेचना था 150, आपने कितना बेचा 200, राइट? सो देयर इज अ प्रॉब्लम इन दैट. यहां पर एक्चुअली कितना बेचना था 250, आपने कितना दूर का बेच किया है 200, तो यहां पर भी आपको 50 पॉइंट का नुकसान हुआ, यहां पर भी आपको 50 पॉइंट का नुकसान हुआ इन टर्म्स ऑफ अंडरलाइन. लेकिन जब आप ऑप्शन देखेंगे दैट रिटर्न विल गेट यू नो क्वांटिफाइड, हाफ ऑफ इट, लेट्स से 25 रुपया पुट में लॉस होगा और यहां पर 25 रुपए. तो बेसिकली द आइडिया इज कि आपको अननेसेसरी लॉस यहां पर होगा जस्ट बिकॉज यू आर नॉट आइडेंटिफाइंग द ट्रेंड इन द इंस्ट्रूमेंट. ठीक है, ट्रेंड कैसे आइडेंटिफाई करना है, कैसे करना है, आई विल टेल यू. बट द लॉजिक इज कि जितना जरूरत है प्रोटेक्ट करने का हमारा रेंज को, हम उतना ही प्रोटेक्ट करेंगे, जबरदस्ती दूर जाकर और नहीं बेच के आएंगे, क्योंकि कमाने वैसे ही कम है हमारे पास. इन ऑप्शन राइटिंग प्रीमियम जो मिलेगा उतना ही कमा पाएंगे, उससे ज्यादा कमा नहीं पाएंगे. तो अगर हम जबरदस्ती दूर बेचते हैं, यहां पर देखिए अभी ये एक्चुअली क्या करना चाहिए था, 150 दूर बेचना चाहिए था, हम 200 दूर बेच के आए, 50 रुपए अपने जबरदस्ती बाजार को दे के आए फ्रॉम योर पॉकेट जो आपके हाथ में था. द स्ट्राइक सिलेक्शन इज इन योर हैंड ना, दैट वॉज इन योर हैंड, आपने जबरदस्ती 150 पॉइंट दूर बेच करके आए एंड यू मेड अ अननेसेसरी यू नो एरर इन योर ट्रेड. सो दैट इज व्हाट आई वुड कॉल इट. सो दिस इज द थिंग. सो टू फिक्स दिस देयर आर मेनी इंडिकेटर्स, there are many indicators and you can use some technical analysis on that. Okay, I will not say pura pura aapko forecast karna hai ki bazaar niche jayega, bas sirf ek bias banana hai aapko. theek hai, to there are various ways of doing it. to dekhiye ek simple sa trend line hai, to agar aap wonder karte rahenge ki ye trend line maine kyu draw kiya hua hai, to dekhiye simple sa logic hai ki bazaar ka jo movement hai wo ye trend line ke jab tak niche hai bazaar manda hai, right? the market is a bit weak. So now what I need to do is, it is telling me 190 points का दूर, मतलब हो सकता है कि जब मैं put बेचूं, ठीक है, जब मैं put बेचूं, तो मैं थोड़ा दूर का put बेचूं, but मैं call थोड़ा करीब का बेच सकता हूं, यही का बेच सकता हूं, 18500 का, right? Which will give me a statistical edge in the market. Edge क्या चीज का है? Edge equidistant नहीं बेचने का edge है मेरे पास, right? तो अभी हम क्या कर सकते हैं, ये पूरा strategy को change कर सकते हैं, reframe कर सकते हैं, ठीक है? तो अभी देखिए हमको क्या करना पड़ेगा, पुट थोड़ा और दूर जा करके बेचना पड़ेगा, ठीक है? सो अभी हम क्या करेंगे, ये पुट को, ठीक है, जो हमने बेचा हुआ पुट है, थोड़ा और इसे दूर खिसकाना पड़ेगा हमको, क्योंकि द ट्रेंड इन द मार्केट इज टेलिंग अस दैट. आप तरी तरीके का इंडिकेटर लगा सकते हैं, आप मूविंग एवरेज लगा सकते हैं, वीबैप, व्हाटएवर यू फील, बस एक बायस होना जरूरी है, राइट? सो टू एडजस्ट दैट टू अकाउंट फॉर यू नो द डायरेक्शन द ट्रेंड इन द मार्केट. हाँ, बाजार साइडवेज है तो तकलीफ नहीं देगा वो केस में, और कॉल हम करीब का बेच सकते, we can get more inflow from the call, 18400, right? So see, this is what it is, and see till expiry, 17974, 18484, which I believe from the current level will be able to tackle the market, right? So let's say 18277,
let's say this, okay, this minus this, ठीक है, ये तो प्रोटेक्ट हो गया, this plus this, see रेंज भी प्रोटेक्ट हो रहा है, राइट, आपने एक रियलिस्टिक राइटिंग ट्रेड बनाया विच विड बी मोर देन बेटर, राइट। सो सेकेंड थिंग इज, सिर्फ ये रेंज होने का आपका फायदा नहीं है, इससे कुछ बेनिफिट नहीं होगा आपको, आपको क्या चाहिए, यू नीड टू अकाउंट फॉर द ट्रेंड इन द मार्केट, ठीक है, ये भी चीज आपको ध्यान देना पड़ेगा, यू शुड अकाउंट फॉर द ट्रेंड, द ट्रेंड विच इज हैपनिंग इन द इंस्ट्रूमेंट। अभी इसका सिंपल वर्जन बताता हूं, मतलब अभी ये मैंने, अगर हार्डवर्क किसी को करना है तो आप डेफिनेटली इस तरीके से जाकर कर सकते हैं। एक और तरीका बताता हूँ टू राइट ऑप्शन, ठीक है, इंडिकेटर बताता हूँ, इनफैक्ट टेक्निकल इंडिकेटर, तो आप क्या कर सकते हैं, आप बॉलिंजर बैंड का यूज कर सकते हैं, ठीक है, ये सिंपल है, तो बहुत ही सिंपल सा है, इंडिकेटर है ये कि यू नो दीज आर द टू स्टैंडर्ड डिविएशंस अप, एंड जो ब्लू लाइन है वो कह रहे हैं दो स्टैंडर्ड डिविएशन फ्रॉम द मीन, मीन इज 20 पीरियड मूविंग एवरेज एंड टू स्टैंडर्ड डिविएशन नीचे फ्रॉम द करंट प्राइस, तो लाइकली इज द चांस कि जब भी ये लोअर पे हिट होता है तो बाजार वहां से रिबाउंड करे, जब भी ये अपर पर हिट होता है तो हो सकता है कि वहां से बाजार ऊपर मूव, राइट। सो ये बॉलिंजर बैंड का भी आप उपयोग कर सकते हैं, तो आपको अभी पता है राइट कि यहाँ पर एक बॉलिंजर, लोअर बॉलिंजर हिट किया है, मार्केट ने लोअर बॉलिंजर हिट किया हुआ है, राइट, सो दैट मींस मार्केट में अगर फॉल आएगा तो वोलेटिलिटी ब्रेकआउट होगा एंड मार्केट माइट फॉल अ बिट मोर, राइट, एंड ऊपर जाता है तो मार्केट आहिस्ता आहिस्ता ऊपर जाएगा, बट दिस इज टिपिकली वेयर इट विल मूव अप, सो यू कैन यूज बॉलिंजर बैंड एज वेल। फिर सेम स्ट्राइक सिलेक्शन मेथड आपको यूज करना है, आपको ऑप्टिमाइज करना है बेसिकली आपका जो स्ट्राइक सिलेक्शन है वो। अभी आई विल टीच यू मोर अबाउट एक्सपायरी डे पे आप ऑप्शन कैसे लिख सकते हैं, एंड लुकिंग एट द टाइम, लुकिंग एट द पोजिशन दैट यू हैव, लुकिंग एट द टाइम आप कैसे जाकर ऑप्शन सिस्टमेटिकली बेच सकते हैं। तो यहां तक जो जो हमने चीज सीखा उसमें कुछ डाउट या क्वेरी है क्या? मतलब देखिए, तरी तरीके का इंडिकेटर है, आप बॉलिंजर बैंड यूज कर सकते हैं, राइट, कि आपको रेंज बताएगा, एंड 75% और 70-75% ऑफ द टाइम बॉलिंजर बैंड विल होल्ड ट्रू, ठीक है, वो रेंज के अंदर बाजार मूव होता हुआ आपको 70-75% दिखेगा, बट जब द मूवमेंट वो ब्रेक होता है तब वोलेटिलिटी ब्रेकआउट होता है एंड देन यू माइट सी गुड मूव्स हैपनिंग और अ बिग मूव हैपनिंग इन द मार्केट। बॉलिंजर बैंड है, हाईएस्ट कॉल पुट डेटा है, आपने हाईएस्ट कॉल लगा दिया, हाईएस्ट पुट लगा दिया, उसके थ्रू रेंज निकाल लिया। बेसिकली आइडिया ये है कि देखिए, मेरा समझाने का आपको मोटो एक ही है कि ऑप्शन बेच क्यों रहे हो उसका जवाब होना जरूरी है, क्या रेंज डिफेंड करना चाहते हो उसका जवाब होना जरूरी है। फिर स्ट्राइक सिलेक्शन पे आते हैं, ठीक है, जो जैसे हमने कहा ऑप्टिमाइज इट अकॉर्डिंग द ट्रेंड, मतलब आप ट्रेंड को भी अकाउंट करें इंस्ट्रूमेंट के, राइट, एंड ऑप्टिमाइज इट अकॉर्डिंग टू द ट्रेंड, ठीक है। जैसे हमने देखा अवॉइड राइटिंग इक्विडिस्टेंट, मतलब कि जो पैसा आपके हाथ में है उसको आप जबरदस्ती खोना दे, जस्ट यू नो 200, और कि ये मत सोचे कभी भी कि बाजार इक्वल ऊपर भी जाएगा और नीचे भी इक्वल गिरेगा, इसीलिए अवॉइड राइटिंग इक्विडिस्टेंट। आइडेंटिफाई द ट्रेंड, इसका मतलब ये नहीं है कि आपको 100% ऑफ द टाइम राइट होना चाहिए, क्योंकि देखिए आपको थीटा जो है ये आपको ऑलरेडी बफर दे रहा है, तो डायरेक्शन आपका थोड़ा बहुत गलत हो गया तो कोई तकलीफ नहीं है, राइट, बट हाँ जिस जो भी टाइम आप करेक्ट होंगे तो ज्यादा पैसा कमाएंगे, ये टेक्निक्स है। सो दिस इज द स्ट्राइक सिलेक्शन थिंग। स्ट्राइक सिलेक्शन में हम थोड़ा और डीप बनेंगे और डीप पढ़ेंगे इसके बारे में, लुकिंग एट यू नो द नंबर ऑफ डेज यू आर राइटिंग, ठीक है, ये भी देखना है हमको स्ट्राइक सिलेक्शन में, तो इसे यहां लिख देते हैं, इसको यहां लिख देते हैं, एंड फिर आईवीस के बेसिस पे भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है, नंबर ऑफ डेज टू राइट, ठीक है, ये देख करके आप कैसे आप एक स्ट्रेटेजी सिलेक्ट कर सकते हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। सो दिस इज व्हाट द कंक्लूजन टिल नाउ इज, आरएसआई विल नॉट टेल यू द रेंज, इट विल मोर टेल यू द स्ट्रेंथ, और आई वुड से you can use it to identify the strength in the trend in the market but not to forecast any range. हमने जो जो इंडिकेटर लिखा है यहाँ पर वो आपको रेंज फोरकास्टिंग पर है, एक रेंज बताने वाला इंडिकेटर है, ना कि ट्रेंड। आपको ट्रेंड सिर्फ जानना है, उसको प्रेडिक्ट नहीं करना है, राइट।
ऑप्शन चेन डेटा मैंने लिखा हुआ है ना यहाँ पर, अगर आप देखेंगे हाईएस्ट कॉल पुट डेटा यू कैन यूज दैट। तो जैसे आप यहाँ पर आ सकते हैं, यू कैन कम ओवर हियर एंड यू कैन कम टू ऑप्शन चेन, यहाँ पर आपको इजीली मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको ग्रीन कलर का जो बार्स है वो आपको कॉल ओवर बता रहा है, रेड कलर का बार्स आपको पुट ओवर बता रहा है। देखिए ब्रैकेट में अनवाइंडिंग ये सब भी नजर आया है आपको। तो देखिए यहाँ पर 18,200 का पुट राइटर निकल रहा है, 18,000 पे कॉल यू नो पुट राइटर बढ़ रहा है। सो बेसिकली एक अनवाइंडिंग हो रहा है यहाँ पर ऑन द पुट स्ट्राइक। बट कैन आई इज इट वेर द मोर ओवर इज देयर वेर द राइटिंग इज मोर, यस। मतलब मार्केट में सबसे ज्यादा पुट जो अभी बिका हुआ है वो 18,000 पे बिका हुआ है, एंड जो यहाँ के पुट राइटर्स थे 18,200 के, उन्होंने अभी सपोर्ट यहाँ बनाना स्टार्ट किया 18,000 पर, राइट। सो देर माइट बी यू नो समथिंग अ काइंड ऑफ डाउन मूव विच दे आर एक्सपेक्टिंग। और कॉल राइटर्स भी देखिए, कॉल राइटर्स भी यहाँ पर सीधा 18,300 पर जाकर एग्रेसिव हो रहे हैं। दिस इज द रीजन यू नीड टू अकाउंट फॉर द ट्रेंड, है ना। सो उस तरीके से, सो बिफोर आई मूव फॉरवर्ड विद द स्ट्राइक सिलेक्शन, If everything is clear, जो जो हमने समझा, क्या सब समझ गया? Any doubt or query still now? If everything is good, I would appreciate if you just drop a thumbs up, you know, or yes in the chat. So that would be really encouraging. Whatever we learnt, is that understood? So what we learnt is simple. Theta is nothing but how much decay will happen. Average true range will tell you how much, you know, expected movement would be in the market. तरी तरीके का indicator है, Bollinger Band, highest call put आप देख सकते हैं, right? ट्रेंड, बाजार का ट्रेंड आपको अकाउंट करना है वाइल स्ट्राइक सिलेक्शन, जो हमने ऑलरेडी देख लिया है। फिर हम देखेंगे कि कितना दिन के लिए आप ऑप्शन लिखना चाहते हैं, अकॉर्डिंग टू दैट हाउ विल यू गो एड एंड सिलेक्ट अ स्ट्रेटजी, ठीक है। सो देखिए अभी एक सिंपल सा लॉजिक है, आप लोगों को ये पता होगा। तो द लॉजिक इज द सोल स्ट्राइक्स प्लस द प्रीमियम दैट यू आर रिसीविंग दैट विल बी द ब्रेक इवन। 18,300 बेचा, 100 रुपया प्रीमियम मिला, 18,400 पे 100 रुपया ऊपर का कवर मिलेगा, नीचे साइड पे 100 रुपया नीचे का कवर मिलेगा। आपने स्ट्रैंगल बनाया 18,300 का और लेट से 18,200 और 18,400 का, एक स्ट्रैंगल बनाया। और आपको जो नेट स्ट्रैटेजी है, ये जो नेट स्ट्रैडल है आपका, जोड़ी है कॉल एंड पुट का, उससे 100 रुपया मिला। तो अगेन बेचा हुआ पुट का 100 रुपया नीचे प्रोटेक्शन मिलेगा, बेचा हुआ कॉल के ऊपर 100 रुपया प्रोटेक्शन मिलेगा, राइट। सो बेसिकली सोल्ड स्ट्राइक्स प्लस द प्रीमियम, द नेट प्रीमियम ऑफ द स्ट्रेटजी, उतना प्रोटेक्टेड रहेंगे, ठीक है। उतना रेंज में बाजार घुमा, आपको चिंता नहीं होना चाहिए, ठीक है। सो अभी कितने दिन के लिए बेचना है ना, ये सोच के निकलिए घर से कि मुझे एक दिन के लिए बेचना है, दो दिन के लिए बेचना है, तीन दिन के लिए बेचना है, या कब के लिए बेचना है। Because if I just show you one thing, just look at option chain. अगर आप option chain देखेंगे तो ये कल के expiry का है। जो out of the money options है, for out of the money options, the premium has got nothing. देखिए 18,500 पर 8 रुपया premium बचा है, just 8 रुपया। Only 8 rupees premium is left for out of the money option. But अगर आप अगले expiry का देखेंगे, 29 दिसंबर एक्सपायरी का, तो क्या है 18,500 पर 63 रुपीज प्रीमियम है। तो दिस 63 रुपीज प्लस लेट से 18,000 प्लस 68, ठीक है, तो आपको उतना कवर मिलेगा, ओके। सो द स्ट्रेटजी दैट यू विल डिप्लॉय, लेट से यू सोल्ड 18,500 का कॉल एंड 18,000 का पुट, राइट, you will get you know a decent cover which is of 180 points plus minus above and below your sold call and put. Sold call ka upar 180 point, sold put ka niche 180 point ka aapko cover milega, because that is what the premium that you are receiving. So agar positional writing karna hai, agar aapko positional option writing karna hai, then you will go ahead with strangles. Kyunki premium zyada mil raha hai na aapko, पोजिशनल राइटिंग करना है तो यू विल गो अहेड विद स्ट्रैंगल्स, ठीक है। इंट्राडे करना है, देन यू विल गो अहेड विद स्ट्रैडल, ठीक है। स्ट्रैडल अगर आप देखेंगे 22 दिसंबर एक्सपायरी का, तो आप क्या करेंगे, आप स्ट्रैडल डिप्लॉय करेंगे। क्यों? क्योंकि अच्छा खासा प्रीमियम मिल रहा है, देखिए आपको 69 रुपीज एंड 56, ठीक है।
तो ये क्यों करना है बेसिकली, यहां पर देखिए आपका रेंज ज्यादा कवर मिलेगा, ज्यादा बफर मिलेगा, यहां पर आपको रेंज कम बफर मिलेगा, लेकिन जो थीटा होगा ना वो सबसे ज्यादा डीके होगा। यहाँ पर देखिए 31 रुपीज का थीटा डीके है यहाँ, राइट? सो दैट इज द रीजन इफ यू आर राइटिंग ऑप्शंस इंट्राडे यू विल गो अहेड विद स्ट्रैडल। क्यों? क्योंकि एटीएम थीटा सबसे ज्यादा डीके होता है, ठीक है? सिंपल सा लॉजिक है। इस वजह से हम इंट्राडे में अगर हम करेंगे तो हमको तेज पैसे बनना चाहिए। तो तेज पैसे कहां पे बनेगा? जहां पर थीटा डीके सबसे ज्यादा है वहां पर ऑप्शन लिखे। तो हम ऑप्शन कहां बेचेंगे? इंट्राडे में स्ट्रैडल बेचेंगे। एक्सपायरी वाला दिन है तो एक्सपायरी वाले दिन पे भी वी विल जनरली यू नो गो अहेड एंड कंसीडर स्ट्रैडल, बिकॉज ऑब्वियसली एक इंट्राडे स्ट्रैटेजी, हमको क्विक पैसा बनाना है बाजार से और ना ही हमको ज्यादा कुछ उसमें गड़बड़ है ना। मतलब स्ट्रैडल में यू कैन गो अहेड एंड मॉनिटर द मार्केट एक्टिवली, आप एक्टिव मॉनिटर कर सकते हैं, आपको ज्यादा कुछ तकलीफ नहीं लेना है उसमें कि बाजार कल कहाँ ओपन होगा। यू डोंट हैव एन ओवरनाइट रिस्क इज बेसिकली व्हाट आई वांट टू से। सो इवन ऑन द एक्सपायरी डे यू विल प्रीफर अ स्ट्रैडल। तो पोजिशनल के लिए हम स्ट्रैंगल क्यों प्रीफर करेंगे? द रीजन इज वेरी सिंपल कि द रेंज दैट यू आर यू विल गेट, ठीक है, इट विल बी वेरी लुक्रेटिव। दैट इज द रीजन यू विल गो अहेड एंड सिलेक्ट अ स्ट्रैंगल इफ यू आर राइटिंग ऑप्शंस पोजिशनल। तो स्ट्राइक सिलेक्शन में एक और यू नो मॉडिफिकेशन है विच इज आईवी। तो आईवी को देख करके आप कैसे आप प्रेडिक्ट कर पाएंगे कि यू नो विच यू नो विच स्ट्रैटेजी शुड यू पिक, शुड यू गो अहेड एंड पिक अप अ स्ट्रैडल और स्ट्रैंगल। सो जिन जिनको नहीं पता है स्ट्रैडल और स्ट्रैंगल का डिफरेंस, स्ट्रैडल यानी आप एट द मनी पे जाकर कॉल एंड पुट बेचते हैं, स्ट्रैंगल यानी अलग अलग स्ट्राइक, ठीक है? तो अलग अलग स्ट्राइक हम पोजिशनल में इसलिए बेच रहे हैं क्योंकि बड़ा रेंज मिलेगा, लुक्रेटिव होगा बेचने के लिए, ज्यादा रेंज तक हम प्रोटेक्टेड रहेंगे, ज्यादा रेंज तक तकलीफ नहीं आएगा बड़ा रेंज में बाजार में होगा। तो इंट्राडे में आप क्या करेंगे? आप स्ट्रैडल बेचेंगे ताकि आपको तुरंत तुरंत पैसा है और आपको गैप अप गैप डाउन ज्यादा रिस्क नहीं है उसमें। आईवीज को देखकर आप कैसे करेंगे? तो देखिए सिंपल सा चीज है, तो आप लोगों को पता भी होगा, जितना आईवी बड़ा हुआ होगा। तो आईवी क्या है? बेसिकली आईवी इज नथिंग बट अनसर्टेनिटी इन द मार्केट, ठीक है? तो देखिए आईवी 18% से ऊपर गया तो मेरा कॉल भी ऊपर गया 12 रुपया से एंड मेरा पुट भी ऊपर गया 9 रुपया से। आईवी गिरा लेट्स से 30% से तो मेरा कॉल भी गिरा व्हाट अराउंड 17 रुपीज से, मेरा पुट भी गिरा 19 रुपया से। तो डजंट मैटर बाजार में क्या होता है, अगर आईवी ज्यादा है तो ज्यादा प्रीमियम मिलेगा, आईवी कम है तो कम प्रीमियम मिलेगा, ठीक है? तो अगर आप एक चीज नोटिस करेंगे तो अभी का आईवी कहाँ है? 16 पर है आईवी, 16.4 पर। तो इसीलिए आपको यहां तक ना, जो लोग एक्टिवली ट्रेड करते रहेंगे बाजार में तो उनको पता होगा कि कुछ दिनों पहले यहां तक भी 100 पॉइंट ऊपर भी ज्यादा प्रीमियम नहीं मिल रहा था। अभी क्यों मिल रहा है? बिकॉज द आईवीज दे हैव शूटेड अप, आईवीज बढ़ चुका है वो ऑप्शंस का। तो आईवीज बढ़ता है तो क्या होता है? सो लेट मी जस्ट मेक अ नोट ऑफ इट, मोर आईवी, तो एल्सवेयर एंड में लिख देते हैं, यहां पर रैशनल लिख देते हैं, मोर आईवी इज इक्वल टू मोर प्रीमियम, ठीक है? लेस आईवी इज इक्वल टू लेस प्रीमियम, ठीक है? दिस इज द थिंग। तो जब आईवी ज्यादा होगा ऊपरी स्तर पर होगा, ठीक है, वेन एवर द आईवीज आर एट अ रिलेटिवली हायर लेवल, कैसे प्रेडिक्ट करना है मैं बताऊंगा आपको। वेन एवर द आईवीज आर रिलेटिवली एट अ हायर लेवल, वॉट वी विल डू इज वी विल प्रेफर अ स्ट्रैंगल। द रीजन इज वेरी सिंपल कि आपको प्रीमियम ज्यादा मिलेगी, एट द मनी का रिस्क क्यों लेना है आपको जब आपको प्रीमियम ज्यादा मिल रहा है। सो इफ द आईवीज आर हाई, नेचुरली पूरा ऑप्शन चेन का आईवीज जो प्रीमियम्स है, सॉरी जो प्रीमियम्स होगा वो ज्यादा होगा। तो आपको एट द मनी बेचकर क्यों रिस्क लेना है, राइट? एट द मनी पे रिस्क ज्यादा होगा, स्ट्रैंगल थोड़ा फ्लैट होगा, थोड़ा ज्यादा सेफ होगा, थोड़ा यू नो काम होगा, पेशेंट होगा। स्ट्रैडल थोड़ा रिस्की होता है, थोड़ा फास्ट होता है, बट पैसे भी वैसा है। इट इज बेसिकली यू नो लाइक रिस्क एंड रिवॉर्ड, मोर रिवॉर्ड यू मेक द मोर रिस्क यू आर गोइंग टू टेक। सो जब आईवी ज्यादा होगा तब आप स्ट्रैंगल करेंगे, सो हायर आईवी कंडीशंस में यू विल डिप्लॉय अ स्ट्रैंगल, क्योंकि कमाने के लिए आपको कुछ तो मिलेगा ना यहाँ से, यू विल अर्न समथिंग इवन फ्रॉम आउट ऑफ द मनी ऑप्शंस। स्ट्रैडल अभी कमाने कुछ बचा ही नहीं है, राइट? अगर आईवीज लो है तो प्रीमियम बहुत कम होगा, प्रॉम बहुत छोटा होगा। तो क्या करेंगे यहाँ पर आप स्ट्रैडल करेंगे जब लोअर आईवी, आईवीज जब लोअर लेवल पर होगा तो, ठीक है? अभी ये कौन डिसाइड करेगा कि आईवी नीचे है या गिरा हुआ है या बड़ा हुआ है? तो हम कोई नहीं होते डिसाइड करने वाले। हम क्या करेंगे, हम एक आप कोई भी मतलब कहीं पर भी हो, नाउ आई एम यूजिंग आवर ऐप, सो इन आईवी चार्ट
यू कैन सिंपली कम एट दिस टू, ठीक है, ये टूल पर आप आ सकते हो एंड ये जो ऑरेंज लाइन है, ठीक है, ये ऑरेंज लाइन है, इसको आपको देखना है, ये जोन में आप क्या करेंगे, स्ट्रैडल करेंगे, क्योंकि प्रीमियम कम मिलेगा, आईवीज आर स्मॉल, दैट मींस द प्रीमियम इज चीप, राइट, आईवीज बड़ा, यू विल कंसीडर गोइंग अहेड विद स्ट्रैडल्स, राइट, सॉरी स्ट्रैंगल्स, ये जोन में आप स्ट्रैडल करेंगे, आई एम सॉरी, ये जो आईवी चौपी है जो लोअर लेवल पर है, देखिए ग्राफ देखकर समझ रहा है, ग्रीन लाइन इज शोइंग अस फ्यूचर प्राइस एंड जो ऑरेंज लाइन है वो आईवी का चार्ट बता रहा है आपको। तो देखिए यहाँ पर आता है ना, ये बॉटम जोन में, यहाँ पर जब स्टिकी हो गया ये पूरा जोन में, आपको स्ट्रैडल ही करना पड़ेगा, क्योंकि दैट इज वेयर द मनी इज एंड दैट इज वेयर यू विल मेक मनी, राइट। अगर आप ये सिचुएशन में अगर आप स्ट्रैंगल करते तो प्रीमियम कुछ भी नहीं मिलता, एनी विच वेज यू आर नॉट गोइंग टू अर्न एनीथिंग। मतलब देखिए सिंपल सा लॉजिक है, 1,20,000 1,50,000 मार्जिन पे करके अगर आप सिर्फ 500-600 रुपया कमाएंगे तो उसमें क्या मजा आएगा, राइट। सो दैट इज द रीजन व्हेन एवर द आईवीज आर एट लोअर लेवल, आप ये सिर्फ चार्ट देख के आइडेंटिफाई करना है, नो मैजिक नंबर्स टू दैट, उसके लिए कोई आंकड़ा नहीं है जो आपको बताएगा कि आईवी गिरा हुआ है या बड़ा हुआ है। तो जब भी ये बॉटम पे रहेगा तब आपको जाकर के एक स्ट्रैडल डिप्लॉय करना है, जब भी ये मीडियम रेंज में आ जाएगा, एक मीडियम टू टॉपर रेंज में आ जाएगा, यहाँ पर कहीं पर आता है ना, दैट इज द टाइम ये जोन में आ जाता है, मतलब 17-18 के आसपास आता है निफ्टी का, आएगी निफ्टी का कह रहा हूँ, हर एक स्टॉक के लिए डिफर होगा ये, आप क्या करेंगे, आप जाकर के स्ट्रैंगल बेचना स्टार्ट करेंगे, राइट, बिकॉज आपको प्रीमियम आउट ऑफ द मनी से भी ज्यादा मिलेगा, दैट इज द रीजन। सो यस, दिस इज हाउ यू नो यू कैन सिलेक्ट योर स्ट्राइक प्राइसेस, बट अपार्ट फ्रॉम दैट आई विल शो यू वन लास्ट थिंग विच इज रिस्क मैनेजमेंट। तो देखिए अगर माई पर्सनल सजेशन इज, अगर आप एक बड़ा बुक मैनेज करते हैं स्पेसिफिकली एंड इफ यू हैव अ वेरी बिग पोर्टफोलियो और इवन इफ यू हैव अ वेरी स्मॉल पोर्टफोलियो एज वेल, आई वुड स्टिल से अगर आप ओवरनाइट कर रहे हैं कोई चीज, इफ यू आर डूइंग समथिंग ओवरनाइट, देन यू नो बाय हेजेस, हेजेस खरीद के जाइए, ठीक है, इट विल टेक 20% ऑफ द प्रॉफिट। आई अंडरस्टैंड कि यू नो हेज करना बहुत तकलीफ वाला काम होता है, वो जब यू नो थोड़ा पैसा लेकर जाता है तो थोड़ा तकलीफ वाला काम होता है, बट द थिंग इज अगर आप ऑप्शंस को लॉन्ग रन में ट्रेड करना चाहते हैं, इफ यू वांट टू ट्रेड ऑप्शंस इन अ लॉन्ग रन, डजंट मैटर व्हाट एनालिसिस यू हैव डन, आपका रेंज इंडिकेटर कितना ही स्ट्रांग हो, आपका स्ट्राइक सिलेक्शन कितना ही स्ट्रांग हो, देर विल बी वन फाइन डे वेर इन देर वुड बी अ बिग मूव विच विल हैपन इन द मार्केट। एक तो दिन ऐसा होगा ही ना, अगर आप लेट से 3-4 साल कंसिस्टेंटली बेच रहा है ऑप्शन, ठीक है, विदाउट एन एज, एक तो दिन ऐसा होगा ना कि बहुत ही बड़ा मूव आ गया, राइट, बट आपको नहीं पता कि वो एक दिन कब आ सकता है। हाँ, आपको ऐसा है कि एक आध महीना करके करके निकलना है, देन इट इज कंप्लीटली डिफरेंट स्टोरी, बट इफ यू आर लुकिंग टू राइट ऑप्शंस इन अ लॉन्ग रन, जस्ट इमेजिन दैट वन डे विच इज गोइंग टू हिट यू वेरी बैड, तो जो भी आपने कंसिस्टेंटली पैसा कमाया है ना वो चला जाएगा। तो लेट द हेज, ओके, हेज को ले जाने दीजिए, 10-1% आपका स्ट्रैटेजी में से चलेगा, कोई तकलीफ नहीं है, ओटीएम कॉल एंड पुट बाय करके वो स्ट्रैटेजी ओवरनाइट जो आप होल्ड करेंगे तो आप उसे कन्वर्ट करके छोड़ दें। फिर क्या करेंगे आप, नेवर लूज मोर देन यू विल, ठीक है, इसका मतलब क्या है कि लेट से फॉर एन एग्जांपल आपका स्ट्रैटेजी में आपका मैक्सिमम प्रॉफिट हो सकता है, ऑप्शन राइटिंग में मैक्सिमम प्रॉफिट कहा होगा, अगर बाजार वही का वही रुक गया तो, अगर बाजार वही का वही रुक जाता है और मैक्सिमम प्रॉफिट जो आपको होने वाला है वो 1,000 रुपया है, 1,000 रुपया से ज्यादा आप कभी खोएंगे नहीं, नेवर प्लेस अ स्टॉप लॉस विच इज मोर देन 1,000, ठीक है, वेर विल योर स्टॉप लॉस विल बी यू नो 80% ऑफ दिस, 800 रुपया पर आपका स्टॉप लॉस हो, यानी कि जब भी आपका स्ट्रैटेजी, ठीक है, जब भी आपका स्ट्रैटेजी आपको 800 रुपया लॉस देने लग जाए आपको निकलना है, यू नीड टू एक्सेप्ट दैट कि आपका जो स्ट्रैटेजी है दैट हैज फेल्ड, दैट हैज गॉन रॉन्ग, यू शुड एग्जिट, आप यू विल नेवर फाइट द मार्केट, आप बाजार से लड़ेंगे नहीं कि ऐसा होगा ही नहीं करेंगे, विच विल हैपन विच इज ओके, आपका ट्रेड्स कोई टाइम पर आगे जाकर के इट विल गिव यू मनी, सो एक्सेप्ट द फैक्ट दैट यू हैव लॉस्ट, बुक द लॉस विच इज अराउंड 80% एंड यू कैन एग्जिट। It will differ to everybody's risk appetite as well, आपने क्या strategy बनाया, but typically I am saying that never keep the reward to risk less than 1:1. 1 रुपया अगर कमाने को है ना तो 1 से ज्यादा नहीं होना है, मैक्सिमम यू विल बुक अ लॉस इज 1,000, उसके ऊपर नहीं, राइट। सो दिस इज द फर्स्ट थिंग।
Second thing is, you know, you start booking partial profits. अभी ऐसा तो नहीं है सब गलत जाएगा, सही भी जाएगा चीज तो सही जाएगा, तभी भी आपको कुछ करना पड़ेगा. You need to act on that. How will you act is that whenever, ठीक है, whenever from the peak, ठीक है, from the peak strategy drops by 25%, you will book your partial profit or you will book the profit, ठीक है, or let's say book profit slash partial profits, ठीक है. Now let's say कि आपका जो peak बनाया strategy में, the maximum profit that you made, आपने option बेचा, तो जो maximum profit जो आपने बनाया वो 1000 रुपया था. अभी वो 1000 से गिरकर जो आपका प्रॉफिट बचा है वो 700 बचा है. ये पॉइंट से ये पॉइंट कितना दूर है? 30%. आपको समझ आ जाना चाहिए कि ठीक है अभी मुझे एक प्रॉफिट बुक कर लेना है, नहीं तो क्या हो सकता है वो स्ट्रैटेजी फिर नीचे चले जाएगा, राइट. सो लेट मी जस्ट शो यू नाउ व्हाट एग्जैक्टली हैपेंड. आई विल शो यू वन ऑफ द एग्जांपल्स. सो ये स्ट्रैटेजी चार्ट है. यहाँ पर व्हाट यू कैन डू इज यू कैन क्विकली कम इन दिस एंड आप पूरा पूरा जो स्ट्रैटेजी है, तो देखिए शॉर्ट स्ट्रैडल है, 18,300 का कॉल बेचा है एंड 18,300 का पुट बेचा हुआ है यहाँ पर, राइट. सो आप आर्किटेक्ट में ओपन कर सकते हैं, बट ये नहीं करना था हमको, हमको स्ट्रैटेजी चार्ट में इसको ओपन करना था, राइट. तो देखिए इसमें क्या तकलीफ है ना, तो नाउ देखिए ये पीक से गिरता गया एंड बहुत तेजी से गिरा, है ना. तो वी मिस सच टाइप ऑफ मूव. देखिए ऑलरेडी आपका स्ट्रैटेजी ने आपको इतना प्रॉफिट दिया हुआ है, राइट, इतना प्रॉफिट दिया हुआ है, राइट, विच इज 30%. सो नाउ व्हेनेवर दिस ड्रॉप्स, ओके, व्हेनेवर इट ड्रॉप्स, मतलब जनरली ये तो अभी आज का दिन है, राइट, दिस इज टुडेज डे, जनरली यू विल गेट अ बिगर यू नो प्रॉफिट रेशियो इन दिस पर्टिकुलर सिनेरियो एंड वो प्रीमियम है, दैट इज नेट प्रीमियम. द एब्सोल्यूट प्रॉफिट द थिंग्स विल बी डिफरेंट. तो मैं एब्सोल्यूट प्रॉफिट टर्म्स पे बात कर रहा हूँ कि जो भी पीक से आपका स्ट्रैटेजी का नेट प्रॉफिट इफ इट ड्रॉप्स बाय यू नो 30%, 25-30%, बुक इट, ठीक है, बुक कर दीजिए, नहीं तो आप फिर से भाव पे निकालने का चांस बढ़ जाता है उसमें, राइट. लास्टली यू नो अनदर थिंग ऑफ रिस्क मैनेजमेंट इज कि एक्टिव मॉनिटरिंग, ठीक है, एक्टिव मॉनिटर कीजिए बाजार को एंड एक्ट, ठीक है, बिफोर योर स्टॉप लॉस. यानी कि स्टॉप लॉस जंप हो सकता है बाजार में, हो सकता है कि आपने स्टॉप लॉस हिट किया, मतलब प्लेस किया, बट वो आपका स्टॉप लॉस एग्जीक्यूट ही ना हुआ, हो सकता है कि आपका स्टॉप लॉस जंप हो गया, विच माइट हैपन. सो नाउ द थिंग इज डोंट एक्ट, मतलब 1000 रुपया आपका स्ट्रैटेजी है, 800 रुपया, 1800 रुपया पर स्टॉप लॉस है, मतलब 80% का स्टॉप लॉस है, तो जैसे ही स्ट्रैटेजी आपका 70% लॉस देते हैं, स्टार्ट एक्टिवली मॉनिटरिंग, ठीक है, एकदम स्टॉप लॉस पे वेट नहीं करे, उधर एक्ट नहीं करे, विद इन सेकेंड्स आपका फिर बहुत ही बड़ा नुकसान हो सकता है. सो एक्ट, स्टार्ट मॉनिटरिंग इट बिफोर योर स्टॉप लॉस इज गेटिंग हिट, ठीक है, एंड दिस इज वॉट यू नीड to you know write options in a systematic way, and this is what you know more I would say what a system will look like, right, and this is what how you can go ahead and write options in a systematic way. Now I will show you this entire thing, theek hai, ye agar ye pura tamjham akele nahi karna hai, so that is where we come into picture and wherein we have coded this entire thing, matlab aise to nahi, this is much more advanced than that which I will show you now, which is option writer. तो देखिए जो एग्जैक्टली सेम चीज हमने किया ना, द सेम थिंग इज गेटिंग रेप्लिकेटेड इन अ सिंगल टैब, ठीक है. सो आई एम इन राइटर टूल, एज द नेम ऑफ द टूल सजेस्ट, जो आपको बताएगा कि अगर आपको ऑप्शन बेचना है तो आपका रेंज क्या होगा एंड ऑल ऑफ दिस थिंग्स. तो बेसिकली ऑप्शन राइटिंग के लिए ये एल्गोरिथम, ठीक है, तो 29 December पे अभी डालते हैं फॉर एन एग्जाम्पल. तो देखिए सबसे पहला इट विल आस्क यू कि कौन सा आपको इंडेक्स या कौन सा आपको स्टॉक में ऑप्शन बेचना है, तो मैं कह रहा हूँ मुझे निफ्टी में बेचना है. फिर ये पूछ रहा है कि कौन सा एक्सपायरी के लिए बेचना है, तो मैं कह रहा हूँ 29 December वाला एक्सपायरी के लिए बेचना है. अभी ये पूछ रहा है कि कितना दिन के लिए बेचना है आपको, तो मैं कह रहा हूँ कि मुझे 6 दिन के लिए बेचना है या 7 दिन के लिए बेचना है, मतलब मैं बेचूंगा आज और 7 दिन तक होल्ड करूंगा, दैट इज माई स्ट्रैटेजी. तो अगर देखिये यहाँ पर अगर आप देखेंगे ये एल्गोरिदम इज स्मार्ट, सो दिस इज कम्प्लीटली यू नो एन एल्गोरिदम एंड द प्ले ऑफ दिस इज कम्प्लीटली द एल्गोरिदम एंड द मशीन दैट इट इज डूइंग द वर्क, कोई ह्यूमन नहीं दे रहा है, इट इज completely automated, millions of codes are written and then you are getting to see what you know the tool is showing us right now. Then baad mein aap dekhenge to aapko range puchega, ye range indicator, to dekhiye concept forecast is our own proprietary indicator which looks at the instrument strength, jo bazaar ka trend dikhta hai,
एंड ये आपको रेंज आइडेंटिफाई करके देता है कि ओके अगर आपको ऑप्शन बेचना है इन दिस रेंज इज वेयर द मार्केट माइट बी, ठीक है, ऑप्शन बेचने के लिए ये रेंज आपको बताएगा। आपको वैसा नहीं करना है तो जैसे मैंने बॉलिंजर बैंड बताया आपको, फिर हाईएस्ट कॉल ओआई पुट ओआई का डेटा के हिसाब से बताया आपको, वो सारा चीज भी आप कर सकते हैं, राइट। तो बेसिकली देखिए आप क्लिक करेंगे तो आपको बता देगा ये कि कहाँ तक ऊपर रेंज है एंड कहाँ तक लोअर रेंज है। सो नाउ जस्ट सी दिस, ठीक है, जस्ट चेक दिस थिंग आउट। सो लेट मी जस्ट गो टू कैलकुलेटर इजीली, ठीक है, तो एक कैलकुलेटर ओपन करते हैं। सो व्हाट आई एम ट्राइंग टू शो यू इज वेरी सिंपल एंड वेरी इंटरेस्टिंग। 18,477 माइनस 18,277, 200 पॉइंट का अपर रेंज है, ठीक है। 18,277 माइनस 18,059, लोअर रेंज इज 220 पॉइंट्स, ठीक है। तो डिफरेंस है, ये इक्विडिस्टेंट रेंज जनरली नहीं देगा जब तक बाजार इक्विलिब्रियम पे ना हो। अगर इक्विलिब्रियम पे होगा तो इक्विडिस्टेंट आएगा, बट जिस दिन ये रेंज बहुत बड़ा हो जाएगा ना, उस दिन दिस विल यू नो गिव यू यू नो इट विल एक्ट लाइक अ प्रॉफिट बूस्टर, ठीक है। तो देखिए आप हमको जो हमने सीखा, द एंटायर थिंग इज गेटिंग रेप्लिकेटेड और आई वुड से ऑटोमेटेड। हमने रेंज देखा, रेंज इंडिकेटर मिला आपको, ठीक है, वो सेम रेंज इंडिकेटर को ऑप्शन राइटर क्या कर रहा है, एक चार्ट पर प्लॉट करके हमको बता रहा है कि दिस इज द अपर रेंज एंड दिस इज द लोअर रेंज। फिर हमको क्या चाहिए था, स्ट्राइक सिलेक्शन, इक्विडिस्टेंट ऑप्शंस नहीं बेचना है। तो देखिए ये क्या कह रहा है, अभी आपको कॉल बेचना है तो 18,650 का कॉल बेचना पड़ेगा। नाउ बिकॉज द आईवीज आर लो, ये आपको रेंज का बाहर जाकर के कॉल ऑप्शन बिकवा रहा है। द रीजन बींग द प्रीमियम दैट यू आर गेटिंग इट इज नॉट सफिशियंट टू प्रोटेक्ट दिस रेंज, ठीक है, फर्स्ट थिंग। सेकेंड थिंग अगर आप देखेंगे, ये पुट कौन सा बिका रहा है, ये पुट आपको बिकवा रहा है 17,850। दैट मींस जो आईवीज है वो उतना इनफ नहीं है कि आपका रेंज को प्रोटेक्ट कर पाए, वो रेंज को डिफेंड कर पाए, राइट। सो दैट इज द रीजन वो आपको और दूर लेके जा रहा है, बोल रहे कि ये बेचो तो ज्यादा सही रहेगा। तो देखिए ये आपको बता रहा है प्रीमियम इनफ्लो, तो 3,632 का प्रीमियम इनफ्लो है यहाँ पर। रिवॉर्ड टू रिस्क 0.7, टारगेट में टारगेट आता है तो 642 का प्रॉफिट एंड स्टॉप लॉस होता है तो 882 का लॉस, ठीक है। आप हावर करेंगे कर्सर, इट विल टेल यू ऑन व्हाट लेवल्स हाउ मच प्रॉफिट और लॉस यू विल मेक। इंटरेस्टिंग थिंग इज, तो देखिए जैसे मैंने स्टार्ट भी किया था सेशन कि सिर्फ टीटा से पैसे नहीं कमा सकते हो, तो दिस विल टेल यू अबाउट अदर इंडिकेटर्स एज वेल वेदर हाउ दे आर गोइंग इन योर फेवर और दे गोइंग अगेंस्ट यू। तो देखिए ये बता रहा है रेड यानी कि रिस्की है वो इंडिकेटर आपके अगेंस्ट जा रहा है, ग्रीन यानी कि वो इंडिकेटर आपका फेवर में। लुक्रेटिव है मतलब थीटा अभी अच्छे स्पीड से डिके हो रहा है, आप गामा रिस्क बेयर कर रहे हैं ये स्ट्रेटेजी में, मतलब यू हैव अ गामा रिस्क इन दिस स्ट्रेटेजी। एंड बाजार ऐसे प्योरली ट्रेंडिंग नहीं है, मतलब बहुत ज्यादा ट्रेंड नहीं है बाजार में, बट इंस्ट्रूमेंट इज माइल्डली ट्रेंडिंग, ठीक है। सो यस एंड द रेस्ट थिंग्स आर प्रीटी स्ट्रेट फॉरवर्ड। एंड अगर आप देखेंगे तो 22 दिसंबर का भी अगर आप देखेंगे तो आप एनालाइज पे क्लिक कर सकते हैं, आप देख पाएंगे कि क्या टाइम पर, ठीक है, क्या टाइम पर आपका कितना प्रॉफिट या लॉस होगा, राइट। सो दैट इज द ऑप्शन राइटर टूल फॉर यू। तो अगर आप देखेंगे 29 दिसंबर का, लेट से मुझे 5 दिन बाद के लिए बेचना है, ठीक है, तो आप पे ऑफ देख पाएंगे कि कहां पर क्या लेवल पर आपका प्रॉफिट या लॉस होगा। देखिए 1:1 रिवॉर्ड टू रिस्क आता है आपको। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑफ ऑल इज दिस स्ट्रैटेजी मैथमेटिकली करेक्ट। अगर आपका रिवॉर्ड टू रिस्क बढ़िया आ रहा है इट विल टर्न ग्रीन, ठीक है। तो एक ही चीज करना है आपको, देखना है कि यहां पर दिस लाइट्स, if you are using this you want to see that teen light, teen ya char light green ya yellow hona chahiye, ek red hoga to chalega which is okay. Most important of all aapko ye bhi dekhna hai ki is the strategy mathematically correct. Ye jo green signal aa raha hai wo reward to risk dekhkar aa raha hai. Agar reward to risk badhiya hoga you know this will turn green, agar kharab hoga to red hoga. Red hai to fir to bechna hi nahi hai, sawal hi nahi banta, zabardasti nahi bechna, right. That is the entire concept of this. Red aata hai to kuch nahi karenge hum, बाजार में कुछ और चीज करने का मौका ढूंढेंगे। लास्ट थिंग आप क्या कर सकते हैं, एग्जीक्यूट पे क्लिक कर सकते हैं। एग्जीक्यूट करने से पहले देखिए आपको पूछेगा कि प्रॉफिट अलर्ट, कहां पर आपको प्रॉफिट चाहिए, स्टॉप लॉस अलर्ट, क्या स्टॉप लॉस पर आपको अलर्ट चाहिए। तो देखिए 70% यानी कि 2177 ये मेरा पीक प्रॉफिट है, उसका 70% आ जाता है तो मैं सेट कर सकता हूँ यहाँ पर, इट विल सेंड मी नोटिफिकेशन। मेरा पसंदीदा भी मैं डाल सकता हूँ 1700। So, ये टूल ऑटोमेटिकली हमको कैलकुलेट करके बताएगा कि इसका परसेंटेज कितना है। ट्रेल प्रॉफिट टू यानी कि ये पूछ रहा है कि मैक्सिमम प्रॉफिट, एमटीएम बनाया ना, मैक्सिमम पीक जा बनाया स्ट्रेटेजी का प्रॉफिट ने,
वहां से कितना परसेंटेज गिरने के बाद आपको ट्रेलिंग यू नो अलर्ट चाहिए, और ये एक बार नहीं है, कंसिस्टेंट भेजता रहेगा आपको। तो मैं कह रहा हूँ कि यहाँ से पीक से लेट से 70% गिर जाता है, 1000 रुपया मैक्स प्रॉफिट था, वहां से 700 आया, आई वॉन्ट एन नोटिफिकेशन, यू सेव इट एंड योर ट्रेड विल बी एग्जीक्यूट। सो यस फोक्स, दैट वॉज इट फ्रॉम माई साइड फॉर दिस वेबिनार। सो वॉट वी ट्राई टू फिक्स इट, लेट्स जस्ट समराइज, Theta is obviously your friend, but not only looking at Theta will give you money, because pura bazaar ko wo cheez pata hai. So you need more likely or not a system rather than any strategy. Then range humne seekha, ATR se aap nikal sakte hai, Bollinger se nikal sakte hai, highest call put, IAVs, you can name it, you can use anything whatever you want. Then we learned about concept forecast. Concept forecast is again a optimized range indicator which will, you know, give you a more much more realistic range in the market. Then strike selection, equidistant नहीं बेचना है, ट्रेंड को आइडेंटिफाई करके अकॉर्डिंगली स्ट्राइक बेचना है, कितना दिन के लिए बेचना है, पोजिशनली बेचना है, स्ट्रैंगल बेचना पड़ेगा क्योंकि बड़ा रेंज मिलेगा, सेफ रहेगा, इंट्राडे बेचना है, स्ट्रैडल बेचेंगे सही रहेगा, एटीएम पे थीटा सबसे ज्यादा डीके होता है, स्ट्रैडल आईवीज अगर हाई है तो यू नो हायर आईवी पे हम स्ट्रैंगल करेंगे, लोअर आईवी जब रहेगा प्रीमियम कम मिलेगा हम स्ट्रैडल करेंगे, ओवरनाइट होल्ड करना है तो हम हेज बाय करके करेंगे, जनरली दैट इज व्हाट आई डू, नेवर गो अहेड एंड यू नो राइट ऑप्शन, स्पेसिफिकली अगर आप रिटेल है तो नेवर लूज मोर देन यू विन, 1000 रुपया कमाने को है, 2000 का नुकसान आप नहीं ले सकते हो क्योंकि आपका जो स्ट्रैटेजी में कमाने के लिए पैसा होता है वो ऑलरेडी कम है। एक्टिव मॉनिटरिंग, एक्ट बिफोर योर स्टॉप लॉसेस, एसएल होने के पहले आपको एक्ट करना पड़ेगा, मतलब होने के बाद में नहीं करना है, होते टाइम भी नहीं करना है, होने के पहले यू नीड टू बी एक्टिव। And you know, agar ye pura cheez, if you want to get it at one place itself, you can go to Concept and go to Option Writer. So yes, folks, that was it from my side for this webinar. Any doubts, queries, question, I will keep this session open. I'm definitely, main aapke kuch questions ka aapko jawab de paunga. Whether Concept has a dummy trading platform? Yes, agar aap Architect mein aa jayenge. और अगर आप एक स्ट्रैटेजी क्रिएट करते हैं यहाँ पर, लेट्स से कि मुझे एक जाकर के अभी एक कॉल ऑप्शन खरीदना है और ये सेव पोजीशन आप कर सकते हैं, और सेव पोजीशन आप करेंगे तो यहाँ पर आपका एक पेपर ट्रेड जनरेट हो जाएगा, ठीक है? सो यू कैन क्रिएट अ पेपर ट्रेड इन कॉन्सेप्ट, ओके? वी कैन यूज कॉन्सेप्ट, यस ऑब्वियसली यू कैन यूज कॉन्सेप्ट बाय गोइंग टू दिस लिंक व्हिच इज web.concept.com एंड आप आपका चॉइस का जो अकाउंट है वो कॉन्सेप्ट के साथ लिंक करके जो है आप आसानी से आपका जो ऑर्डर्स भी है स्विफ्टली चॉइस के अकाउंट से आप एग्जीक्यूट कर सकते हैं। तो आपको लिंक करने के लिए आपको एक ही जगह पे जाना है, आप यहाँ पर क्लिक करें सब्सक्रिप्शन पे, सॉरी आप यहाँ पर प्रोफाइल सेक्शन में है एंड यहाँ पर ये जो लिंक का बटन है तो आप लिंक पे क्लिक करें एंड यू कैन लिंक चॉइस अकाउंट अलोंग विद कॉन्सेप्ट। मोबाइल या डेस्कटॉप, ये दोनों पर अवेलेबल है, वी हैव एप्लीकेशन इवन ऑन मोबाइल एज वेल एज आर डेस्कटॉप वर्जन। डेस्कटॉप पर इजी है, ब्राउजर ओपन करें web.concept.com, मोबाइल पर एंड्रॉइड पर कॉन्सेप्ट सर्च करें आ जाएगा एंड iOS पर ऑप्शन स्ट्रेटेजी बिल्डर सर्च करें आ जाएगा। ओके, सो यस फोक्स, I would say that was it from my side and मतलब ये चीज आप definitely start करें implement करना and एक दिन में तो नहीं कह सकता कि एक दिन पहला आप लेंगे तो definitely काम करेगा या नहीं, but long run में definitely this things will help, because देखिए ये सब चीज हमने data को पूछ करके किया, ऐसे randomly हमने कुछ बात नहीं किया, right? हमने data जो बता रहा है उसके ऊपर हमने discuss किया ये पूरा चीज। So yes, I would say that was it from my side. Thank you so much and bye bye. Take care. Happy trading, everyone. And again, thanks a lot, Choice, for organizing this session. Thank you. Thank you, Shubham, for giving us such a wonderful presentation and explaining about the app. So guys, this concludes this webinar. Thank you all for attending. We hope you have learned and enjoyed this presentation. Happy earnings to you all. Thank you. Thank you, everyone. Investment in securities market are subject to market risk. Read all the related documents carefully before investing.